नमस्कार दोस्तों। आज फिर मैं शिवम पांडे अपना नया वीडियो लेके आया हूँ मेडिकल एडुटेनमेंट चैनल से। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो मैं आज बेसिक कॉन्सेप्ट पे एकदम बात करूँगा, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट पे, स्टेथोप्लेस्मी। मतलब कि अगर किसी पेशेंट का हार्ट की साउंड का स्टडी करना है या लंग्स के साउंड, रेस्पिरेटरी साउंड्स का स्टडी करना है, तो हम उसको डिफरेंट क्या लोकेशन है स्टेथो, किस कौन से आवाज़ को सुनने के लिए कौन कौन सा लोकेशंस पे हम स्टेथो की जो बेल्स है, डायफ्राम है, उसको प्लेस करेंगे। तो पहले डिस्कस करते हैं दोस्तों हार्ट में दोस्तों जो है देखिए, नॉर्मल स्टेथो से दो टाइप की साउंड्स को सुनी जा सकती हैं। पहला लब और दूसरा डब। S1 S2 को ही सुना जा सकता है। S3 और S4 के लिए हमको माइक्रोफोन यूज करना पड़ता है। तो हम आज जो है डिफरेंट लोकेशंस को देखेंगे। देखो ये है स्टर्नम, दिस इज द स्टर्नम, और ये सब रिब्स हैं, और दो रिब्स के बीच के स्पेस को कहते हैं इंटरकॉस्टल स्पेस। तो ये कॉस्टल सरफेस ऑफ रिब्स है, उनके बीच के स्पेस को कॉस्टल स्पेस कहते हैं। तो जो पहली रिब्स और दूसरी रिब्स के बीच का जो स्पेस है कहेंगे फर्स्ट इंटरकॉस्टल स्पेस। दिस इज द सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस, फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। तो इस तरह से इंटरकॉस्टल स्पेसेस हैं। और दिस इज द नेपल, और जो ये क्लेविकल बोन है उसके मिड से जो लाइन खींची आती है, एक इमेजिनरी लाइन है, वो होता है मिड क्लेविकुलर लाइन। दिस इज द मिड क्लेविकुलर लाइन। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, ये डायफ्राम है दोनों साइड, और ये जिफाइड स्टर्ना है, और ये तुम्हारा स्टर्ना है। तो सबसे पहला मैं पहली बार स्टेथोप्लेसिंग की बात करता हूँ। तो जो पहला पॉइंट जो हमारा मिट्रल वाल, हार्ट का मिट्रल वाल है, मिट्रल वाल और ट्राइकस्पिड वाल, तो इससे जो है मतलब एक कॉन्सेप्ट है। तो हम उसके सारे एरिया को मैं देखता हूँ। तो सबसे पहला एरिया है मिट्रल वाल का, देखता हूँ मिट्रल वाल या बाइकस्पिड वाल भी कहते हैं उसको। वो जो है फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। दिस इज द फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, दिस इज द फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। 1 2 3 4 एंड 5। फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस बोला जाता है ऑन मिड क्लेविकुलर लाइन। तो लगभग ये निप्पल के पास ही आता है। अगर मैं इस इमेजिनरी में देखूं तो डिफरेंट, जैसे कोई ओबेज पर्सन होता है या फिर कोई और बॉडी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग आता है, तो लगभग ये किसी में निप्पल के नीचे आता है या निप्पल के आसपास ही आता है। लेकिन फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस और मिड क्लेविकुलर लाइन पे ही आता है। तो ये जो हम फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस देख सकते हैं, ये आपका फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, ये आपका होता है मिट्रल एरिया बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? मिट्रल एरिया। यहाँ पे क्लोजिंग ऑफ हम मिट्रल वाल सुन सकते हैं, फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, याद रखना। फिर हम बात करते हैं ट्राइकस्पिड एरिया का। ट्राइकस्पिड एरिया जो होता है वो आपका फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। दिस इज द फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, ये है आपका चौथा इंटरकॉस्टल स्पेस। तो वो चौथा फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस और रिलेटेड टू द मार्जिन ऑफ स्टर्नम, जो स्टर्नम की लेटरल मार्जिन है उससे अटैच एक स्पेस होता है। ये है फोर्थ आपका जो है फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस है ये फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। तो अगर फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस की बात करें तो यहाँ पे होता है ट्राइकस्पिड एरिया। ये होता है ट्राइकस्पिड एरिया, फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। ठीक है, अब हम बात करते हैं दो और एरिया होते हैं इंपॉर्टेंट एरिया। एक होता है पल्मोनरी एरिया, एक होता है पल्मोनरी एरिया, और एक होता है एओर्टिक एरिया। एओर्टिक एरिया मतलब तुम्हारा जो सिस्टमिक मतलब तुम्हारा जो ब्लड को, इम्प्योर ब्लड को राइट एट्रियम में लेके आता है, राइट एट्रियम में, मतलब सिस्टमिक वेन। तो मतलब कि वो उसको यहाँ पे एओर्टिक एरिया है, और मतलब कि लेफ्ट साइड में पल्मोनरी एरिया। तो हम दो एरिया और देखेंगे। तो जो सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस एंड अटैच टू द लेटरल मार्जिन ऑफ स्टर्नम, एक हो गया। और फिर राइट साइड में, मतलब लेफ्ट साइड में, सॉरी, दिस इज लेफ्ट साइड में। ठीक है, और राइट साइड में वही सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस को देखोगे। राइट साइड में सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, राइट साइड रिलेटेड टू द लेटरल मार्जिन ऑफ स्टर्नम, दिस, ये भी सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस और ये भी सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस। बस डिफरेंट ये है, ये लेफ्ट में है और ये राइट में। तो ये आपका जो राइट साइड में है ये होता है एओर्टिक एरिया, एओर्टिक एरिया, एओर्टिक एरिया। और जो लेफ्ट में है ये सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, ये आपका होता है पल्मोनरी एरिया बोलते हैं इसको, पल्मोनरी एरिया। तो थोड़ा सा जो है ये चार लोकेशंस क्लियर हो गया, मिट्रल एरिया,
ट्राइकस्पिड एरिया, पल्मोनरी एरिया, और ये फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस से रिलेटेड है मिट्रल एरिया, ट्राइकस्पिड एरिया फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, और सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस से पल्मोनरी एरिया और एओर्टिक एरिया। तो हम इसके अकॉर्डिंग हम स्टैथो को प्लेस करेंगे। हाँ, रेडिएशन के लिए कि कभी कभी रेडिएटिंग साउंड भी जाता है, मरमर साउंड का रेडिएटिंग साउंड, तो हम उसको जो है एक्जिला की तरफ भी जा करके हम उसको जो है चेक कर लेते हैं। तो इस तरह से अगर हम स्टैथो रखेंगे, हम स्टैथो को के डायफ्राम को हम पहली बार यहाँ रखेंगे, फिर यहाँ रखेंगे, फिर यहाँ रखेंगे, फिर यहाँ रखेंगे, इस तरह से हम साउंड को लेंगे। तो ये तो रहा हार्ट साउंड। आप बाद में हम डायग्नोसिस और मरमर साउंड का डिफरेंशिएशन नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। और ये अब मैं रिस्पायरेटरी साउंड की बात करता हूँ। रिस्पायरेटरी साउंड में को हम पहली बात तो जो चेस्ट है इसके अपोजिट साइड यानी कि बैक से लेंगे, हम बैक साइड से ये डायफ्राम को रखेंगे। लंग्स के लिए बेस्ट लोकेशन पीछे होता है। तो ये पहली एटलस वर्टिब्रा है, फर्स्ट वर्टिब्रा, ये वर्टिब्रा है, और वर्टिब्रा के जो ये रिब्स वर्टिब्रा है दोनों साइड लंग्स को हम कंसीडर करते हैं, नीचे डायफ्राम। तो आप जो आपका जो है ये इसमें आपका जो है 2 लोब हैं और ये 3 लोब्स लंग्स। तो हम क्या काम करते हैं कि जो है कि हम इसको देखते हैं, जैसा कि हम जानते हैं कि जो राइट लंग्स, ये राइट लंग्स है, ये लेफ्ट है। तो राइट लंग्स में 3 लोब होते हैं। पहला जिससे ऊपर वो लोब होता है इसको कहते हैं सुपीरियर लोब, और ये जो सबसे नीचे होता है इसे कहते हैं इंफीरियर लोब, और इसे मिडिल लोब कहते हैं, मिडिल लोब। अब ब्रैकियो पल्मोनरी अलग अलग लोब्स भी हैं, उसको कंसिडर करना वो तो एक पार्ट हो जाएगा एनाटॉमी का और अलग सब्जेक्ट उन चीज़ों का। तो यहाँ पे हम केवल एक बेसिक समझेंगे। और जो लेफ्ट लंग्स है उसमें आपका 2 ही लोब है, एक सुपीरियर है और एक इंफीरियर। तो अगर हम बता दें लंग साउंड के बारे में, तो बेसिक लंग्स में 3 ही टाइप के साउंड्स होते हैं। वैसे कंसीडर बहुत सारे साउंड करते हैं, जैसे कि मैं आपको बता दूं 3 बेसिक साउंड। एक होता है व्हीजिंग, व्हीजिंग और रोंकाई। तो अगर व्हीजिंग या रोंकाई साउंड है तो व्हीजिंग साउंड जो होता है उसमें बस व्हीजिंग और रोंकाई एक ही साउंड है, बस पिच्ड का डिफरेंस होता है। व्हीजिंग साउंड हाई पिच्ड होता है और रोंकाई जो होता है वो लो पिच्ड का होता है। और दूसरा साउंड की बात करें व्हीजिंग रोंकाई के अलावा तो क्रैकल्स होता है, क्रैकल साउंड होता है। तो ये जो डिफरेंट साउंड्स होते हैं लंग्स रिस्पायरेटरी साउंड्स होते हैं। और आपका बात करें तो स्ट्राइडर साउंड होता है। तो ये 3 ही बेसिक हैं, मतलब व्हीजिंग या रोंकाई, स्ट्राइडर एंड क्रैकल, ये 3 ही साउंड है। उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में सबका मैं वॉइस को बताऊंगा कि अगर व्हीजिंग या रोंकाई या डिफरेंट जो रिस्पायरेटरी साउंड्स हैं उसको हम कैसे डायग्नोस करेंगे। इस टाइप हमको साउंड्स आ रहे हैं तो हम उसकी डायग्नोसिस कैसे बनाएंगे, मतलब कि हम उसको कैसे डायग्नोस करेंगे। हम अस्थमा, क्रोनिक अस्थमा, हम फॉरेन बॉडी एयरवे ब्लॉकेज, ऑब्स्ट्रक्टिव सीओपीडी क्या हम कंसीडर करेंगे, क्या डायग्नोसिस बनाएंगे, किस तरह का साउंड आता है, तो नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करूंगा। अभी हम केवल प्लेसिंग करते हैं, हम प्लेस कैसे करते हैं। तो ये लोब्स के अकॉर्डिंग देखते हैं। तो इसका एक तरीका जो है वो ये है कि सबसे पहले हम जो है पेशेंट के जो है ये राइट लंग से शुरू करते हैं। राइट लंग्स पे अगर हम एक स्टेथ, पहला बार स्टेथो यहाँ रखेंगे, तो दूसरा स्टेथो हम इस तरह रखेंगे, तीसरा स्टेथो इस तरह रखेंगे, चौथा स्टेथो यहाँ रखेंगे, 5वीं बार स्टेथो यहाँ प्लेस करेंगे, तो 6वीं बार स्टेथो यहाँ प्लेस करेंगे। अब 7वीं बार स्टेथो यहाँ प्लेस करेंगे, तो 8वीं बार स्टेथो यहाँ प्लेस करेंगे, 9वीं बार यहाँ करेंगे। तो अब 8वीं बार का 9वीं बार थोड़ा तो ये एक्सपेंडेड है, ये एंगल्स है डायफ्रामेटिक एंगल, ये इधर के, तो थोड़ा सा स्टेथो को हम थोड़ा सा और लेटरली धीरे धीरे देखो, पहले नजदीक था, धीरे धीरे हम दूर ले गए, सारे जिससे सारे लोब्स कवर हो गए। अब ये 8th टाइम यहाँ 9th को ले लेंगे, अब फिर यहाँ है, फिर यहाँ मैं 10 को ले लूँगा, और इधर जा सकता हूँ 11 लेता हूँ। मतलब हम इस तरह से हम पूरे लंग्स को कवर करते हैं, और उसमें हम डिफरेंट साउंड्स को डिफरेंट लोब्स के अकॉर्डिंग उसको कंसिडर करते हैं। स्नीजिंग है कि मतलब व्हीजिंग साउंड है कि रोंकाई है कि क्रैकल्स है कि स्ट्राइडर है। तो हम इस तरह से जाते हैं। इसको अपर लोब को यहाँ लेंगे सुपीरियर, तो सुपीरियर लोब को हम कंसिडर करते हैं साइड, फिर हम मतलब इस तरह से जैसे मैंने आपको बताया इस तरह दोनों साइड से लेते हुए लास्ट में जाके थोड़ा सा लेटरल और प्लेस हो जाते हैं, क्योंकि ये एंगल बनाने लगते हैं, लंग्स एक्सपैंड होता है। तो इस तरह से हम कंसिडर कर लेते हैं डिफरेंट साउंड्स। उसके बाद हम अपनी डायग्नोसिस बनाते हैं। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, और जो है नेक्स्ट लेक्चर में मैं पूरे लंग साउंड का डायग्नोसिस बनाऊंगा। एक बार मैं आपको दिखा दूँ स्टेथो पर रखने का। तो जैसे ये डायफ्राम स्टेथो है, तो इसको एक बार यहाँ रखोगे,
ठीक है, साउंड को ऑब्जर्व करोगे, फिर यहाँ रखोगे, फिर यहाँ रखोगे, फिर यहाँ रखोगे, फिर यहाँ रखोगे, देखो थोड़ा एक्सपेंड होते जाते हैं, फिर यहाँ रखोगे, फिर यहाँ रखोगे, फिर थोड़ा सा इधर आओगे, फिर यहाँ रखोगे। तो इस तरह से हम लेते हैं, ठीक है। थैंक यू।